Hello everyone, how are you all? I hope that you all are fine. My name is Virda Nirali from Saraswati Group of Education. And today, in this session, we are going to start with a new chapter, that is chapter number 2, Tom Thumb. But before starting any chapter or a poem, what we are learning first? Yes, we are learning the vocabulary words of that chapter or a poem. And why it is important to learn vocabulary? Because it gives the clear idea or the exact meaning of that word, right? And it also improves our skills such as reading, listening, speaking, writing. All these skills are improved by learning vocabulary words. Because whenever you are doing a creative writing part, जब भी आप creative writing करते हो, यानी कि essay, letter और वो सब कुछ लिखते हो, then if you have a good vocabulary, then you can write so well. आप अच्छे से लिख सकते हो. अगर आपके पास vocabulary नहीं है, तो आप फिर सोचते ही रह जाओगे कि अब मैं क्या लिखूँ? I don't know anything. So, if by learning vocabulary, you can write it so well. Okay, so for all these reasons, it is very much important to learn vocabulary words. And our first vocabulary is spinning. Spinning means making thread from wool or cotton. यानी कि जो हम thread बनाते हैं, right? उसको weave spin करके जो thread बनता है, right? So that is from wool or cotton mesh, that is known as spinning. Then afterwards, amuse. Amuse means keep someone happy and busy. किसी को busy भी रखना और उसके happy भी रखना, that is known as amuse. Keep someone happy and busy. Then afterwards, sighing. Sighing means breathing very deeply when sad or tired. कि आप जब लोग बहुत सैड और थके हुए रहते हुए होते हो जब व्हेन यू जस्ट फील सो सैड जब आप उस टाइम पे ब्रीद करते हो राइट दैट इज नोन एज साइन SIGHING साइन ओके ओ हियर शी इज साइलेंट इट्स नॉट सिंगिंग ओके सिंगिंग एंड एवरीथिंग इट्स साइन Then after come means breathing very deeply when sad or tired. Then comes plenty, as much as he needed. Means उसे जितना चाहिए उतना. Needed उसकी जितनी ज़रूरत है उतना. As much as he needed उसे जितना चाहिए उतना only. Then comes make haste. Make haste means hurry, speed. Woods. A big group of trees smaller than a forest means woods means एक trees का बहुत बड़ा सा group but वो forest से छोटा होता है right then comes bridle the leather straps put on a horse head to control it bridle means कि जो horse के सिर पे हम जो leather के जो belts रहते हैं right जिससे हम horse riding करते by holding that So that is known as bridle. Okay? Then harness. Harness means put leather straps around a horse body for pulling a cart. कि हम जो उस straps को horse के body पर रखते हैं, right? Horse cart को चलाने के लिए, horse cart से जो हम connect करते हैं, तो उस जो leather belt जो उसे जो वो लेदर बेल्ट होता है उसे हम हार्नेस बोलते हैं जो हॉर्स कार्ट के साथ हम अटैच करते हैं और जो हॉर्स को चलाने के लिए हम यूज करते हैं लेदर स्ट्रैप दैट इज ब्रिडल एंड जो हॉर्स कार्ट के साथ जो लेदर बेल्ट को अटैच करते हैं दैट इज नोन एज हार्नेस ओके देन सो दिस वॉज ऑल अवर वोकैबुलरी वर्ड्स एंड आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड ऑल दीज वर्ड्स वेल So let's have a quick recap of all the vocabulary words. Spinning, making thread from wool or cotton. Amuse, keep someone happy and busy. Sign, breathing very deeply when sad or tired. Plenty, as much as he needed. Then make haste, hurry. Woods, a big group of trees smaller than a forest.
bridle, the leather straps put on a horse head to control it. Harness, put leather straps around a horse body for pulling a cart. So this was all our vocabulary words. Now let us see that who has written this chapter. Ki jo chapter hai wo kisne likha hai? So this chapter is written by Jacob Grimm and Wilhelm Grimm. Were born in Germany. These both brothers were born in Germany. They collected fairy tales from different places. कि उसने कई different different places से fairy tales collect की. In 1812 की बात है. The Grimm brothers published their first book of 86 stories. तो उसने 1812 में अपनी सबसे पहली book publish की और उस book में 86 stories थी. The second book of 70 stories और उसके बाद जो book published की second book वो 70 stories के साथ. In 1814 में 2 years के बाद after 2 years. And this came to be known as Grimm's Fairy Tale. और ये जो books थी वो Grimm's Fairy Tale के नाम से जानी जाती थी and became very popular. And this story was also taken from the Grimm's Fairy Tales only. The Grimm's Fairy Tale की ये जो उसने की book है उसमें से ये story ली गई है Tom Thumb. Now, let us see the brief idea of the story that ये story जो है वो किस बारे में है. So read this story about a woodcutter and his wife who wish for a child. कि ये जो स्टोरी है वो एक वुडकटर और उसकी वाइफ की है जो एक चाइल्ड बच्चे के लिए विश करते कि इफ वी हैड अ बेबी. सो देयर विश कम्स ट्रू व्हेन दे आर ब्लेस्ड विद अ बॉय. और उसकी विश पूरी हो गई जब उससे एक बॉय हुआ. राइट, देन व्हेन दे आर ब्लेस्ड विद अ बॉय. बट द लिटिल बॉय इज नो बिगर देन द साइज ऑफ अ थंब. बट जो उसे जो बॉय हुआ वो कितना था, वो हमारे जो ये थंब है उससे बड़ा नहीं था. उसकी साइज इतनी छोटी थी हमारे थंब जितनी. सो हाउएवर ही इज वेल लव्ड बाय हिज पेरेंट्स. उसके पेरेंट्स उसे बहुत ही प्यार करते थे एंड ही रिटर्न्स देयर लव. और वो बॉय भी उसके पेरेंट्स को बहुत प्यार करता था. नाउ अभी ये स्टोरी कैसी है, लेट अस सी एवरीथिंग इन डिटेल. दिस वॉज जस्ट द ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ द स्टोरी. अ वुडकटर सेट इन हिज कॉटेज वन नाइट वार्मिंग हिमसेल्फ बाय द फायर. यानी कि एक रात को वुड कटर था वो अपने कॉटेज में मीन्स यानी अपने घर में बैठा हुआ था. वार्मिंग हिमसेल्फ बाय द फायर, वो फायर करके अपने आप बहुत ठंड थी इसलिए दे वर डूइंग फायर. सो उससे थोड़ी उससे गर्मी मिले, वो अपने बॉडी को वार्म कर रहा था. राइट, गर्मी उसके यहाँ से उससे जो गर्मी मिलती है. वी यूज टू डू इन द विंटर राइट टू वार्म आवर सेल्फ. So woodcutter was doing that thing only. His wife sat by his side spinning. और उसकी wife थी उसके पास में बैठी हुई थी and his wife was spinning. यानी कि वो cotton के और wool के जो thread में से we used to make something sweaters or something right. You can see the boy पूरा का पूरा एक wool का एक ball thread का रहता है और उसमें से mummy जो है वो निकल लेके कुछ स्टीच करती रहती, स्पिन करती रहती. सो जो उसकी वाइफ थी वुड कटर की, शी वॉज ऑल्सो डूइंग द सेम थिंग. हाउ लोनली इट इज वाइफ, सेड ही. और वो वुड कटर जो है वो अपनी वाइफ को क्या बोलते कि कितना अकेला लगता है. हाउ लोनली इट इज वाइफ. सो यू एंड आई सिट हियर बाय आवर सेल्व्स विदाउट एनी चिल्ड्रन टू प्ले अबाउट. कि हम दोनों यहाँ पे अकेले बैठे हुए हैं. अगर हमारा कोई बच्चा होता तो हम उसके साथ खेलते राइट. पर अब ये तो कितना अकेला लग रहा है, हमारा कोई बच्चा नहीं है. एंड अम्यूज अस व्हाइल अदर पीपल सीम सो हैप्पी मीन्स. और वो हमें बिजी रखता उसके साथ खेलने के, खेलते तो हमारा टाइम उसमें ही निकल जाता. दूसरे लोगों को देखो वो कितने हैप्पी है एंड मैरिड विद देयर चिल्ड्रन. और वो अपने बच्चों के साथ कितना हैप्पी और खेलते रहते. योर पेरेंट्स आर ऑल्सो यूज टू प्ले विथ यू ना. आपके पेरेंट्स क्या आपके साथ खेलते हैं. यस, सो यहाँ पे जो वुडकटर और उसकी वाइफ है वो दोनों ये सोचते हैं कि काश हमारा बच्चा होता तो हम उसके साथ खेलते, हमारा टाइम स्पेंड करते. बट हमारा तो कोई बच्चा ही नहीं है तो हम कितने अकेले हैं देखो यहाँ पे बैठे हुए. और दूसरों को देखो वो कितने हैप्पी है अपने
चिल्ड्रन के साथ, राइट? देन व्हाट यू से इज वेरी ट्रू, कि तुम जो बोल रहे हो वो एकदम सच है, सेड द वाइफ. साइंग मीन्स वो एकदम सैड होके बोलती है. हाउ हैप्पी शुड आई बी इफ आई हैड बट वन चाइल्ड, कि मैं भी कितनी हैप्पी होती अगर हमारा भी एक बच्चा होता. इवन इफ इट वर नो बिगर देन माय थंब, अगर वो इतना हमारे थंब से भी बड़ा ना होता ना तो भी चलता, बट एक बच्चा होता तो हम उसके साथ खेलते. आई शुड बी वेरी हैप्पी एंड वुड लव इट डियरली, तो वो वुड कटर भी बोलते मैं भी बहुत खुश होता और उसे बहुत प्यार करता. नाउ ऑड एज यू थिंक इट, अब तुम भी वही सोच, कितना अलग सोचती हो, राइट? ऑड दिस गुड वुमेन्स विश वॉज फुलफिल्ड, कि अब ये अच्छी जो वुमन है उसकी विश जो है वो फुलफिल होनी चाहिए. फॉर नॉट लॉन्ग आफ्टरवर्ड्स शी हैड अ लिटिल बॉय हु वाज क्वाइट हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग. आफ्टर सम टाइम, थोड़े समय बाद उसे एक बच्चा होता है एंड दैट बॉय इज वेरी हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग, वो हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग भी है, बट वॉज नॉट मच बिगर देन हिज फादर्स थंब, लेकिन वो अपने फादर के थंब से बड़ा नहीं है, वो अपना फादर का जो थंब है उतना ही है, उससे बड़ी उसकी हाइट नहीं है, वो इतना ही छोटा है. सो दे से वेल वी कैन नॉट से वी हैव नॉट गॉट व्हाट वी विश्ड फॉर, तो वो क्या बोलते हैं कि हम ऐसा तो नहीं बोल सकते कि हमने जो विश की थी और वो हमें नहीं मिली, एटलीस्ट हमें विश किया था एक चाइल्ड हो, एटलीस्ट वो तो हमारी विश पूरी हुई. एंड लिटिल एज ही इज, और वो इतना छोटा है, वी विल लव हिम डियरली, भले भी वो छोटा हो लेकिन हम प्यार तो उतना ही करेंगे. एंड दे कॉल्ड हिम टॉम थंब, और इन लोगों ने उसका वो छोटे उसका जो बॉय था उसका नाम क्या रखा, उसका नेम इन लोगों ने रखा टॉम थंब, राइट? नाउ They gave him plenty of food. ये लोग उसे बहुत, जितना उसे खाना चाहिए उतना ये लोग खाना देते थे. Yet, for all they could do, he never grew bigger. ये लोग जितना भी करते थे लेकिन वो बड़ा नहीं होता था, उसकी हाइट उतनी की उतनी ही रहती है. And was just the same size as he had been when he was born. और उसकी साइज जब वो बॉर्न हुआ था और जितनी साइज थी ये थंब जितनी, उतनी ही साइज उसकी रही, जितना भी वो खाए कुछ भी करे लेकिन उसकी साइज ग्रो मींस बढ़ती नहीं है, वो उसकी साइज छोटी की छोटी ही रही. स्टिल हिज आईज वर शार्प एंड स्पार्कलिंग, लेकिन उसकी जो आईज थी वो एकदम शार्प और स्पार्कलिंग थी. एंड ही सून शोड हिमसेल्फ टू बी अ क्लेवर लिटिल फेलो, और वो उसने प्रूव किया कि वो भी एक क्लेवर मींस इंटेलिजेंट है. और वो कैसे प्रूव किया, लेट अस सी दैट. वन डे एज द वुड कटर वॉज गेटिंग रेडी टू गो इन टू द फॉरेस्ट टू कट वुड, एक दिन जब वुड कटर रेडी हो रहा था फॉरेस्ट में जाने के लिए टू कट द वुड, ही सेड, वो क्या बोला, आई विश आई हैड समवन टू ब्रिंग द कार्ट आफ्टर मी फॉर आई वॉन्ट टू मेक हेस्ट, मीन्स अगर काश मेरे पास भी कोई कार्ट चलाने वाला होता, स्पीड में वो कार्ट चलाता, फॉर आई वॉन्ट टू मेक हेस्ट, हरी में कि जल्दी में वो उस कार्ट को स्पीड में चलाता, काश मेरे पास भी ऐसा कोई होता. ओ फादर क्राइड टॉम, तो टॉम क्या बोलता है, ओ फादर आई विल मेक श्योर दैट द कार्ट विल बी इन द वुड्स, कि अगर मेरे पास कार्ट होती तो मैं जल्दी से घर पे पहुंच जाता उस वुड्स को कार्ट में रख के, वो अगर काट ही नहीं है तो मुझे वो चल के लाना पड़ता है और इट टेक्स सो मच टाइम. सो वो टॉम बोलता है कि आई विल मेक श्योर दैट द कार्ट विल बी इन द वुड्स, जो कार्ट है वो वुड्स में ही रहेगी बाय द टाइम यू वांट इट. द वुड कटर लाफ एंड से, और वो हंसता है और बोलता है कैसे, हाउ कैन दैट बी, ऐसा कैसे पॉसिबल है, यू कैन नॉट रीच अप टू द हॉर्स ब्रिड, कि तुम तो हॉर्स तक वहां पे पहुंच भी नहीं सकते हो, ऊपर बैठ भी नहीं सकते हो. नेवर माइंड दैट, आप उसकी चिंता मत करो फादर, से टॉम, इफ माई मदर विल ओनली हार्नेस द हॉर्स, कि अगर मेरी मम्मा जो है वो हॉर्स को हार्नेस कर देगी, राइट, यानी कि वो हॉर्स को कार्ट के साथ ज्वाइंट कर देगी, आई विल गेट इन टू हिज ईयर एंड टेल हिम विच वे टू गो, और मैं
उसके कान के पास वहां पे बैठ जाऊंगा और उसे कान में बताता जाऊंगा कि कहां पे किस डायरेक्शन में तुम्हें जाना है। वेल सेड द फादर, ओके लेट अस ट्राई दिस फॉर वंस, चलो ट्राई करते हैं। सो द मदर हार्नेस द हॉर्स टू द कार्ट एंड पुट टॉम इनटू द हॉर्स ईयर। जो उसकी मम्मा थी उसने वो हॉर्स को हार्नेस किया कार्ट के साथ और उस टॉम को हॉर्स के ईयर्स के पास वहां पे बिठा दिया। As he sat there, Tom told the horse how to go. और वो वहाँ पे बैठा और फिर टॉम ने उसे बताया कि कहाँ और कैसे जाना है, crying out, go on and stop, as he wanted. And thus the horse went on just as well as if the woodcutter had driven it himself into the wood. Means वो horse ऐसा ही चलता गया जैसे woodcutter उसे बता बैठ के उसे चलाता है, वैसे ही without sitting on the horse. Just by saying into the ears, जो टॉम जो उसे सिर्फ बता रहा था, तो वो हॉर्स अपने आप से वहाँ उस डायरेक्शन में चलते जा रहा था, without even riding the horse. So let's see that what happened next. It so happened that as the horse was going a little too fast and Tom was calling out, कि ये ऐसा हुआ कि हॉर्स जो है वो थोड़ा फास्ट चल रहा था एंड टॉम वाज कॉलिंग आउट जेंटली जेंटली रुको। टू स्ट्रेंजर्स केम अप, और वहाँ पे दो स्ट्रेंजर्स मींस हम उसे जानते भी नहीं है, अननोन पर्सन राइट, जिसको हम नहीं पहचानते हैं, सच पर्सन इज नोन एज स्ट्रेंजर्स, और वो वहाँ पे सामने से आते दिखाई दिए। व्हाट एन ऑड थिंग दैट इज, कि ये क्या है, ये कितना ऑड, कुछ अजीब दिख रहा है, क्या है ये, said one, तो उस वो दो strangers में से एक बोलता है कि ये क्या है, कुछ अजीब दिख रहा है। There is a cart going alone, कि जो cart है, horse cart, वो एकदम कोई उस पे बैठा नहीं है, कोई उससे चलाने वाला नहीं है, फिर भी ये cart अकेले ऐसे कैसे जा रही है। And I hear someone talking to the horse, और मुझे कुछ सुनाई भी दे रहा है कि कोई जो है वो horse के साथ बात भी कर रहा है। But yet I cannot see anyone. पर मुझे कोई दिख तो नहीं रहा है यहाँ पे, क्योंकि वो तो इतना छोटा था टॉम, तो वो तो कैसे किसी को दिखाई देगा। सो टॉम थम वेंट ऑन इनटू द फॉरेस्ट, और टॉम थम था वो फॉरेस्ट में चला गया, टिल एट लास्ट ही कम टू द प्लेस वेयर हिज फादर वाज, और वो अपने आप चला गया जहाँ पे उसका उसके फादर जहाँ पे वुड कट कर रहे थे वो वहां पे पहुंच गया। अपॉन सीइंग हिज फादर He cried out. उसके फादर का देखकर वो रोने लगा। See father, here I am with the cart. कि देखो फादर, पापा, यहाँ पे मैं आपकी कार्ट के साथ पहुँच गया। All right and safe, एकदम safely मैं यहाँ पे पहुँच गया। Now take me down, अब मुझे नीचे उतारो। That Tom is saying all this thing. So his father took hold of the horse with one hand. तो वो horse को पकड़ता है और उसे एक हाथ से नीचे ले आता है। एंड विद द अदर टुक हिज सन आउट ऑफ द हॉर्स ईयर, और वो अपने बच्चे को वो हॉर्स के कान में से बाहर निकालता है। एंड पुट हिम डाउन अपॉन द स्ट्रॉ, और वो नीचे वहां पे रखता है, वेयर ही सेट हैप्पीली, जो वहां पे बैठा हुआ है। सो दिस वाज द स्टोरी अबाउट कि वो इंटेलिजेंट कितना है ये टॉम, राइट, वो छोटा है लेकिन वो कितना इंटेलिजेंट है, ये वो टॉम ने प्रूव करके दिखाया बाय गोइंग अलोन, बाय गिविंग सच काइंड ऑफ एन आइडिया दैट कि आप हॉर्स कार्ट को चलाए बिना भी आप उसको मेरे पर रखो, मैं आप वहाँ पे आपको लेके जाऊँगा, हॉर्स कार्ट को चलाना भी नहीं पड़ेगा, मैं उसे डायरेक्शन देता जाऊँगा और वो वैसे वैसे चलता जाएगा। सो यू कैन सी हाउ द टॉम इज क्लेवर, राइट। सो दिस इज द शॉर्ट स्टोरी अबाउट टॉम Thumb. I hope that you all have understood it. Now, let's have a quick recap of the story with the help of the video. A woodcutter and his wife sat in their cottage one night. They wished they had a child with whom they could play and amuse themselves. The wife said, even if the child were no bigger than her thumb, she would be very happy and would love it dearly. Soon, her wish was fulfilled. A son was born to the couple. The little boy, though healthy and strong, was not bigger than his father's thumb. They named him Tom Thumb.
He was a helpful child and offered to take his father's cart into the woods. When his mother harnessed the horse and put Tom into the horse's ear, he started directing the horse. As they kept going towards the forest, Tom Thumb kept shouting instructions in the horse's ears. Two strangers were passing by, and they were very surprised to see that a cart is going along, but they couldn't see a driver. At last, Tom reached the place in the forest where his father was working. He was delighted to see his father and asked him to take him down. His father pulled him out of the horse's ear and put him down on the straw. Both the father and the son were happy. Okay, so I hope that you have seen the video and you have recalled the story. Okay, and I hope that you have understood it well. So this is the story about Tom Thumb. In today's session, we have learned the vocabulary and also understood the chapter. Now, on the basis of this, as a part of revision, I'll give you some of the questions in the description section. Okay? And if you know the answer, then you can answer me in the comment section. आप मुझे comment section में answer दे सकते हो. And still, if you have any kind of doubt, then you just go through the video again, or else you can ask me in the comment section also. Okay? So this was all about today's session. I hope that you have enjoyed this session. So until we meet again, till then, bye everyone. Thank you and take good care of yourself.